की तरह जीवन जीना। 1 मिनट पहले सोने के गहनों से लदा हुआ था और 1 मिनट में सारे गहने उतार के जनता के बीच चला गया। ऐसा आदमी बनना, क्योंकि सेल्स का आदमी हर तरीके के जीवन को जी ले, ऐसा जीवन बनाता। रामचंद्र जी की कल्पना करो, कल सुबह राज्याभिषेक होने वाला है, पूरी अयोध्या में एक जबरदस्त खुशियां हैं और सुबह निकल लिए जंगल 14 साल के लिए। देखो दोनों परिस्थितियों में एडजस्ट हो गया। वो लीडर है इसलिए पूरी दुनिया नाम लेती है।